हेलो दोस्तों, कैसे लोग गैस आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Redmi का Note 10 Pro Max डिवाइस है जी। गैस अगर आपके पास भी Redmi का Note 10 Pro Max डिवाइस लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, कैसे प्रॉब्लम ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए सब आपको लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस यहाँ पर सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई अपने मोबाइल को जब से लास्ट अपडेट दिया था स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, हालांकि आपके डिवाइस में अपडेट आना काफी टाइम पहले ही बंद हो चुके हैं। एंड किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई मोबाइल में पता नहीं क्या होगा, स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी होगी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, हमारे स्पीकर में पानी चला गया जिसकी वजह से स्पीकर में आवाज़ है, स्पीकर में पानी बच हुआ है, कैसे निकालें। स्पीकर के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम है आपको इस वीडियो को एंड तक पहुंच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊँ सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है और आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम हो। तो चलिए गाइस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर। एंड जैसे आप सेटिंग में आओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग्स पर आपको क्लिक करना है। हालांकि आपके पास में एक ऑप्शन आता है क्लियर स्पीकर, बट इस पर क्लिक मत करना, ठीक है। आपको सबसे पहले जाना है एसबीएलटी में। आपको यहाँ पर 3 ऑप्शन मिलेंगे, सॉरी 4, जो कि ऊपर लिखा है जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको चेक करना है ऑडियो बैलेंस लेफ्ट की दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है, ठीक है। ऐसे करके राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। ये लाइन लिखी है, लाइन छपी है वहीं पर, ये डिफ़ॉल्ट पे लगा देना आपको एक बार। जैसे आप डिफ़ॉल्ट पे लगा दोगे आपके स्पीकर में से प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। अगर आ नहीं रहा था तो जैसे किसी भाई का सवाल है, हमारा तो ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट पे लगा हुआ बीच बीच में, तो आपको इसको एक बार लेफ्ट करके या राइट करके दोबारा से बीच बीच में लगा देना है, मतलब एक बार इसे हिला देना, ठीक है। प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन यहाँ पर आना है बैक। जैसे बैक आओगे अब आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर, सॉरी क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करो क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। इस पर आपको क्लिक करना फर्स्ट पर ही। ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा चार्ज नहीं देना। तो यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, ऐड पर ध्यान नहीं देना है। आपको ये दिखाई दे रहा है वाटर सा निकलता हुआ, इस पर आपको बटन पर क्लिक करना है। देखो ऐड आ गया, नीचे कर देता हूँ मैं। तो ऐड वगैरह ध्यान नहीं देना। ये आपको दिखाई दे रहा है गोटा सा बीचों बीच में, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी हो स्पीकर में से निकाल कर फेंक देगा। आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो देखा मैंने जैसे क्लिक किया काफ़ी लाउडली साउंड हुआ होगा, पता नहीं हुआ कि नहीं हुआ क्योंकि मेरे डिवाइस में तो माइक लगा हुआ है, मुझे सुनाई नहीं दिया। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। तो आपको ऐसे क्लिक करना है और काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी वो निकाल कर फेंक देगा। प्रॉपर तरीके से साउंड क्लियर हो जाएगा, पूरी तरह से अच्छी आवाज़ आने लगेगी पहले की तरह ही। तो आप इस सेटिंग को फॉलो कर लेना एक बार, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना है।